अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबका। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज जो मैं आप लोगों के साथ रेसिपी बनाने जा रही हूँ वो है अरबिक हरीसा इजी एंड क्विक रेसिपी, जिसके लिए मैंने लिए है ओट्स। वाइट ओट्स का इस्तेमाल किया है, एक डब्बा मैंने यूज़ किया है इसके लिए। वैसे तो ये गंदम से बनता है, लेकिन मैं इसकी रेसिपी आप लोगों के साथ ओट्स के साथ शेयर कर रही हूँ, जो बहुत क्विक और ईज़िली बन जाता है। चिकन बोनलेस मैंने बड़े बड़े पीसेस रहने दिए हैं 1 kg, और नमक इसके लिए लिया है 1 टीस्पून, हल्दी 1 टीस्पून, पिसा हुआ ज़ीरा 1 टीस्पून और गरम मसाला 1 टेबलस्पून। बाद में हमें इसके तड़के के लिए चाहिए होगा ऑयल 3 टेबलस्पून, योगर्ट 4 टेबलस्पून और 1 टेबलस्पून कश्मीरी मिर्च। पानी मैंने बॉयल होने के लिए रख दिया था। पानी को बॉयल आ गया तो मैं उसमें चिकन के बड़े बड़े पीसेस डाल दूँगी। तकरीबन आधे घंटे के बाद हमारी चिकन जो है वो अच्छे से बॉयल हो गई है। मैं इसको निकाल लूँगी। ये निकालते हुए मुझसे जो है वो मैंने चम्मच जो इस्तेमाल किया उसी से मैंने अभी प्याज ब्राउन किए थे गार्निशिंग के लिए, तो वो थोड़े बहुत पानी में आ गए हैं। चलो चिकन को हमने निकाल लिया है, तो मैं ओट्स का पूरा डब्बा इसके अंदर ऐड कर दूँगी। ओट्स का पूरा डब्बा डालने के बाद इसको बॉयल, तो पानी को वैसे ही आ चुका था। अब मैं इसके साथ इसमें मसाले डाल दूँगी। हल्दी 1 टीस्पून और नमक, पिसा हुआ ज़ीरा और गरम मसाला। इसको डाल देने के बाद मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी इसको। देख सकते हैं अच्छे से मिक्स हो गया है, साथ साथ में गाढ़ा भी होता जाएगा ये। चलो चिकन को मैंने अच्छे से रेशा रेशा कर लिया है इसकी बोटी को, और अब मैं सारी चिकन इसके अंदर मिक्स कर दूँगी। इसको ना हमें घोटने की ज़रूरत पड़ेगी, ना कोई ब्लेंडर से ब्लेंड करने की। ये ऐसे ही इजीली क्विक सब तैयार हो जाता है। देख सकते हैं आपके बोटी कैसे रेशा रेशा हो गई है। अब मैं एक छोटे पैन में ऑयल डाल दूँगी। आप चाहें तो बटर भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर तेल को हमने ज़्यादा गर्म नहीं होने देना, थोड़ा सा बस गर्म होगा तो हम इसमें लाल मिर्च डाल देंगे, ताकि हमारी फुल गर्म तेल में मिर्ची सड़ जाएगी एकदम से, तो फिर उसकी स्मेल आएगी। थोड़ी सी हमारी मिर्ची का कलर चेंज होगा तो मैं इसमें योगर्ट डाल दूँगी। बस इसके बाद मैंने फ्लेम ऑफ़ कर दिए। अच्छे से इसको मिक्स कर लेने के बाद अब मैं इसको जो है वो हरीसे में ऐड कर दूँगी। बस थोड़ा सा इसको अच्छे से मिक्स कर लूँ। चलिए अब मैं इसको हरीसे के ऊपर डाल दूँगी। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी, ताकि हमारी दही, मिर्च और तेल का जो तड़का है वो अच्छे से पूरा एडजस्ट हो जाए पूरे हलीम में। देख सकते हैं आप कि इसकी ये फुल लुक। चलेंगे, मैंने इसको डेकोरेट किया है तले हुए प्याज़ों के साथ, लेमन और हरी मिर्च। बहुत ही मज़ेदार डिलीशियस सी हमारी रेसिपी तैयार है। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी। इसी से इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।